क्या आप जानते हैं बेंगलुरु के महालक्ष्मी फ्रिज केस की चौंकाने वाली सच्चाई? इस वीडियो में हम आपको पूरे मामले की जानकारी देंगे। बेंगलुरु में एक महिला का शव फ्रिज में 59 कते हिस्सों में मिला था। यह खबर सुनते ही हर कोई चौंक गया। जांच के दौरान पता चला कि वो महिला उड़ीसा की रहने वाली थी। 1 महीने बाद उड़ीसा में उसी महिला के प्रेमी का शव पेड़ से लटका मिला। क्या यह सिर्फ इत्तेफाक है या कोई गहरी साजिश छिपी है? जांच एजेंसियां इस मामले की तह तक जाने में लगी हैं। क्या दोनों मामलों का आपस में कोई संबंध है? अब तक की जानकारी से लगता है कि मामला बहुत ही पेचीदा है। हम आपको इस मामले से जुड़े हर अपडेट्स देते रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।